60-year-old patient. He's a type 2 diabetic, under care on metformin, is showing a HbA1c report of 9.5% and the breathing difficulty on climbing stairs. So on echocardiography, he shows evidence of ischemic cardiomyopathy, because a lot of these patients would be having a deranged lipid profile. So we'll talk about the target LDL in these patients as well. And since he's having ischemic cardiomyopathy, which could be probably because he would be having maybe a single vessel or double vessel or triple vessel disease. Hi Mukherjee, good to hear from you again. And since our patient is having increased cardiovascular mortality, so we have to take steps basically so that the cardiovascular mortality in this patient does not deteriorate. And okay, so I think most guys are getting it perfectly correct. As far as reducing the cardiovascular mortality is concerned, the drug that we'll be using is empagliflozin or SGLT2 inhibitors, but the drug that will not be recommended in these patients at all would be option number C, that is rosiglitazone. I mean, every time we read about rosiglitazone, one thing is always written, that all patients who are having features of congestive heart failure, especially if it is NYHA grade 3, grade 4, then this would be an absolute contraindication for prescribing rosiglitazone for our patients. Absolutely right. So two must know facts for diabetes are anyway, and I think most guys began very well. Harsh, darne ki zarurat nahi hai, aap sirf focus karo questions ke upar and everything else will basically be falling into place. So we are sorted for the first question for today. I think most guys got it correct. That's a must know fact. Ye matlab hamesha aata hi aata exam mein ki cardiovascular mortality kaise reduce ho jati hai aur cardiovascular mortality kaise improve ho jati hai. Hi Ahmed, good to see you. Good to hear from you. And SS, don't worry. I mean, exams are a part and parcel of our life. Aap aise karo ki roz test doge. Jab aap roz test doge to fir dar lagna band ho jayega. होता यही है कि भाई हम टेस्ट कम देते हैं ना, हम कहते हैं चल यार पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, मैं थ्योरी को स्ट्रॉन्ग करना कोशिश कर रहा हूँ. तो वो ठीक है, मतलब थ्योरी तो स्ट्रॉन्ग करनी होती है, बट एट द सेम टाइम व्हाट बेसिकली हैपेंस इज दैट हम सिर्फ थ्योरी स्ट्रॉन्ग करने में लगे रह जाते हैं, हम अपनी वीकनेसेस नहीं देख रहे होते हैं. तो वो थोड़ा वीकनेसेस वाला जो एस्पेक्ट है उसको न्यूट्रलाइज करना है. तो राम राम टू एवरीबडी. या आई थिंक वी आर डूइंग ऑलमोस्ट ऑल द सिस्टम्स, वी आर ऑलरेडी डन विद द टू बिग एस्पेक्ट्स, राइट? इलेक्ट्रोलाइट्स वी हैव टेकन केयर ऑफ, पल्मोनोलॉजी वी हैव टेकन केयर ऑफ. सो यप. एंड रोज देने से हार्ट टूटता है, दैट्स अ गुड वन ए एम एक्चुअली. एम्पैग्लिफ्लोजिन आया था इन्हीं में ना, तो उसमें एक्चुअली उल्टा था ना, वही मैंने बोला एम्पैग्लिफ्लोजिन विल बी डिक्रीजिंग सीवी मोर्टैलिटी एंड रोजिग्लिटाजोन विल बी वर्सनिंग द सीवी मोर्टैलिटी. हाँ जी अभिनाया, विल बी डूइंग सब्सिक्वेंटली न्यूरोलॉजी एज वेल. हो जाएगा. स्कैल्पल नोट्स जो होते हैं उनको पढ़ना है, बट देन साथ साथ में क्वेश्चंस भी करना है. चलो नेक्स्ट वाले पे शुरू करते हैं. वी हैव द 60-year-old पेशेंट टाइप 2 डायबिटीज हुज एडमिटेड विद ऑल्टर्ड मेंटल स्टेटस. अगेन स्टैंडर्ड यू नो सिनेरियो दैट ही वुड बी गिविंग टू यू. योग में यहाँ पे ये मैं क्वेश्चन से थोड़ा डिबेट कर रहा हूँ. योग ने क्वेश्चन बोला हाउ मच वी शुड बी स्कोरिंग इन द जीटी. तो ये ना नंबर पे फिक्सेट मत करो, हम बेसिकली नंबर माइंड में सोच लेते हैं कि यार इतना होना चाहिए. आप बस ये देखो कि उस दिन सिली मिस्टेक्स कितने हुए. यू नो वट एवर टेस्ट यू आर सिटिंग फॉर, इफ यू आर गोना इवेलुएट जो आपके नेगेटिव्स हैं, तो नेगेटिव्स में दो ही होते हैं, या तो लैक ऑफ नॉलेज या लैक ऑफ एप्लीकेशन. लैक ऑफ एप्लीकेशन मतलब सिली मिस्टेक. तो आपने सिर्फ सिली मिस्टेक्स को सब्सिक्वेंटली रिड्यूस करना है. तो हमारा टाइप 2 डायबिटीज का पेशेंट है, ऑल्टर्ड मेंटल स्टेटस है, पल्स रेट उसका 100 है, बीपी 110/70, सो दैट्स प्रीटी डिसेंट, रेस्पिरेटरी रेट 10 है, सो दैट्स अगेन ओके. सीरम क्रिएटिनिन इज डिरेंज्ड, वील टॉक अबाउट द रीजन फॉर द सेम. एंड द मेन प्रॉब्लम इन दिस गाय इज एलिवेटेड सीरम ऑस्मोलैलिटी, और साथ में इसको एसिडोसिस भी तो है ना, दैट पीएच ऑफ द पेशेंट इज 7.3, पीसीओ2 नॉर्मल है, दैट इज कॉम्पेंसेशन, बिकॉज अगर हम कॉम्पेंसेशन का रूल लगाते हैं ना, बाइकार्बोनेट प्लस 15 मैं कर देता हूँ, तो PCO2 की वैल्यू 36 आ जाती है. सो देर इज गोना बी अ कॉम्पेंसेशन दैट इज अकरिंग, बट देर इज अ एसिडोसिस वेरी मच प्रेजेंट इन दिस पर्टिकुलर चैप. सो कंसिडरिंग दैट देर इज अ मेटाबॉलिक एसिडोसिस, क्यों मेटाबॉलिक एसिडोसिस बोल रहा हूँ, क्योंकि pH लेस है और बाइकार्बोनेट भी लेस है. सो इफ वी आर गोना बी हैविंग लेस pH, देन देर आर टू रीजंस, इधर इट वुड बी इंक्रीज कार्बन डाइऑक्साइड सो रेस्पिरेटरी, और देर कुड बी बाइकार्बोनेट विच वुड बी रिलेटिवली लेसर. सो देर इज अ मेटाबॉलिक एसिडोसिस प्रेजेंट इन दिस गाय, प्लस देर इज अ कॉन्कॉमिटेंट इंक्रीज इन प्लाज्मा ऑस्मोलैलिटी, एंड द ब्लड शुगर ऑफ दिस गाय इज सुपर सुपर हाई, दैट्स गोना बी इन द रेंज ऑफ अबाउट 600. Considering that particular fact that the blood sugar of this patient is hitting 600, we cannot be saying that this is
diabetic ketoacidosis. And why am I saying that? I mean, ketoacidosis is not a good idea to answer for this particular MCQ is because acidosis can occur because this guy is not eating. I mean, if a guy is going to be sick and he's admitted in the hospital, to starvation wala state hoga. और अगर स्टार्वेशन होगा तो स्टार्वेशन वाले स्टेट में भी बॉडी में फैट्स की बर्निंग होती है और वो बर्निंग के फैट्स की वजह से कीटोन्स कैन बी प्रोड्यूस. सो आई मीन द एसिडोसिस स्टेट ऑफ दिस पेशेंट कैन बी एक्सप्लेन्ड बाय द फैक्ट दैट द पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम स्टार्वेशन. बट द पेन प्रॉब्लम ऑफ दिस गाय इज इंक्रीज इन प्लाज्मा ऑस्मोलैलिटी. सो आई एम गेटिंग मल्टीपल आंसर्स देयर. स्टार्टिंग में एवरीबडी वॉज गेटिंग इट करेक्ट, देन एवरीबडी चेंज ट्रैक. So let me just solve it for you. One is medication overdosage. If it's gonna be medication overdosage, most of the time it's gonna contribute to hypoglycemia. I mean, the common medication that we use is insulin, but in this guy there is no insulin present. So one possibility is that he's taking metformin because his GFR is relatively low, and you know that we are having a contraindication to use of metformin if the eGFR is less than 30 ml per minute. So why the answer for this question is not D is primarily because of the fact that there are no other features of lactic acidosis described. Because for lactic acidosis, you need to have serum lactate levels being documented, and you also need to prove that the estimated GFR of this patient is less than 30. तो ना तो इस सवाल में serum lactate की value दे रखी है, ना ही estimated GFR की value दे रखी है, तो D बार हो गया. डायबिटिक कीटोसिडोसिस इसका आंसर नहीं है गाइस, क्योंकि यहाँ पे प्लाज्मा ऑस्मोलैरिटी भी इंक्रीज्ड है. आपने यहाँ पे आंसर करना था हाइपर ऑस्मोलर स्टेट. द करेक्ट आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, द वन ऑन द स्लाइड बिफोर यू, इज अ हाइपर ऑस्मोलर कोमा. आई मीन द टेक्निकल आंसर फॉर दिस वन इज नॉन कीटोटिक हाइपर ऑस्मोलर कोमा. इन द इनिशियल पार्ट ऑफ द चैट एवरीबडी गॉट इट राइट बिकॉज देर इज गोना बी एलिवेटेड प्लाज्मा ऑस्मोलैरिटी, देर इज अ एलिवेटेड ब्लड शुगर, एंड सीरम क्रिएटिनिन कैन एनी वे बी डिरेंज्ड इन डायबिटिक्स प्राइमरली बिकॉज ऑफ द रीनल इन्वॉल्वमेंट प्रेजेंट. सो आई थिंक मोस्ट गाइस हैव डन अ ग्रेट जॉब बाय आंसरिंग करेक्ट फॉर दिस वन. और डायबिटिक नेफ्रोपैथी बोलने के लिए यार पहले आप eGFR कैलकुलेशन तो करोगे ना, मतलब एस्टिमेटेड GFR को कैलकुलेट करे बिना और A1, A2, A3 वो जो स्टेजिंग होते हैं एल्बुमिनूरिया का डॉक्यूमेंटेशन करे बिना तो मैं CKD नहीं बोल सकता ना. आई मीन आई नीड टू प्रूव दैट GFR इज लेस देन 60 ml पर मिनट फॉर अ पर्टिकुलर ड्यूरेशन. सो आई मीन यस आलम, दैट इज वाई आई एम ट्राइंग टू से दैट वाई आई नीड अ eGFR कैलकुलेशन फॉर दिस गाय बिफोर आई कैन से दैट दिस इज डायबिटिक नेफ्रोपैथी. और अगर डायबिटिक नेफ्रोपैथी यहाँ पर होगा भी तो सर दैट इज मे बी बिकॉज ही हैज नॉट ईटन एनीथिंग. ही इज एडमिटेड इन द हॉस्पिटल विद ऑल्टर्ड मेंटल स्टेटस, सो ही वुड बी स्लीपिंग इन हिज हाउस फॉर मे बी वन डे और टू डेज इफ यू आर नॉट गोना टेक प्रॉपर लिक्विड इनटेक. यू सी आवर बॉडी नीड्स रेगुलर फ्लूड इनटेक. इफ द फ्लूड इनटेक इज गोना बी इफ आई विल आंसर यू पीयूष इन अ सेकेंड. आई विल आंसर यू वाई द बीपी इज ऑन द लोअर साइड इज बिकॉज द पेशेंट हैज नॉट ईटन एनीथिंग. एंड नाउ द मेन एस्पेक्ट इज समबडी मेंशन्ड कि भाई इसको मेटाबॉलिक एसिडोसिस कहाँ से आ गया, क्या कैन यू बी हैविंग, यू नो दैट्स द रीजन ये क्वेश्चन रखा गया है कि कैन यू बी हैविंग मेटाबॉलिक एसिडोसिस इन हाइपरऑस्मोलर कोमा. देन द आंसर इज येस, एंड द रीजन फॉर दिस मेटाबॉलिक एसिडोसिस इज इन दिस पर्टिकुलर गाय ऑफ हाइपरऑस्मोलर कोमा इज द स्टार्वेशन कॉम्पोनेंट. अनदर पॉइंट क्यों या कीटो एसिडोसिस नहीं है, कीटो एसिडोसिस में कुछ स्मॉल ब्रीदिंग होती है कि स्मॉल ब्रीदिंग इज एसिडोटिक हाइपर वेंटिलेशन, और एसिडोटिक हाइपर वेंटिलेशन में रेस्पिरेटरी रेट बढ़ा हुआ होना चाहिए. यहाँ पे रेस्पिरेटरी रेट कितना है 10, तो 10 अगर रेस्पिरेटरी रेट है सो देर इज नो इविडेंस ऑफ एनी हाइपर वेंटिलेशन अकरिंग इन दिस पेशेंट. देर इज नो इविडेंस ऑफ एनी एसिडोटिक हाइपर वेंटिलेशन प्रेजेंट इन दिस पेशेंट. सो आई डू अ 30 सेकंड समरी फॉर दिस एमसीक्यू. मेडिकेशन ओवर डोसेज में इंसुलिन तो चल नहीं रहा तो हाइपोग्लाइसीमिया वाला कॉम्पोनेंट तो सोचना नहीं है. Metformin is not given if eGFR is less than 30. So at least for two options, I need to calculate estimated GFR. And I mean, for that, I'll have to apply either a Cochrane-Wald formula or a MDRD formula. Only then I can say, okay, that these could be the reasons. And for C versus A, the main aspect is why I put up this MCQs just to sensitize you to the fact that diabetic ketoacidosis mein plasma osmolality nahi badhti. Ya agar badhti bhi hai to 330 nahi pahunchti. Normal plasma osmolality is about 275 to 285, but in this particular case, the serum osmolality is grossly elevated. सर एम बी बी एस एनएप्स आपको ना मेन वीडियो देखना पड़ेगा कॉम्पेंसेशन और नॉन कॉम्पेंसेशन को देखने के लिए. दो विल बी डूइंग एमसीक्यूज, वरना आप क्या करना कि इलेक्ट्रोलाइट्स पार्ट टू का वीडियो देखो, उसमें मैंने वो डिस्कस किया हुआ है. इन दिस एमसीक्यू व्हाट यू कैन सी इज कि कॉम्पेंसेशन कैसे पता लगाते हैं, तो उसके लिए जो फॉर्मूला होता है आई जस्ट मेंशन द फॉर्मूला देयर ऑल्सो. आई मीन वील गो अ लिटिल फास्टर बिकॉज टुडे इज एमसीक्यू डे. सो एक्सपेक्टेड PCO2 की जो वैल्यू होगी उसमें जो एक्चुअल PCO2 है उसमें 15 हम ऐड कर देंगे. दो वी हैव अ विंटर्स फार्मूला ऑल्सो अवेलेबल,
But in case I don't have a Winters formula available, or if I am bad with mathematics, then what I can simply do is take into consideration expected PCO2, I mean actual PCO2, actual bicarbonate, sorry. So I'll be putting up actual bicarbonate value, and to this I'll be adding 15. And if I just do mathematics in this case, you see what I'm talking about is modified Winters formula. फिर से लिख रहा हूँ, थोड़ा आई थिंक द पेन वॉज नॉट वेरी गुड, सो आई जस्ट चूज अ ऑल्टरनेटिव वन. This is what I'm saying, guys. There are two ways to calculate the expectation part. I think now the font size is better. One is the plain Winter formula, and the second is the modified Winters formula. The modified Winters formula is the one which is the one that is used in Harrison, though you can use that 1.5 into bicarbonate plus 8 plus minus 2 वाला भी. तो उसमें करना क्या होता है कि जो भी यहाँ पर वैल्यू दे रखी है बाइकार्बोनेट की, उसमें सिंपल 15 ऐड कर दो. तो जो मैथमेटिकल वैल्यू यहाँ निकल कर आएगी, 21 में 15 जोड़ोगे तो 36 आएगा, और वो 36 जो है वो मैच कर रहा है एक्चुअल वैल्यू के साथ. इस सवाल में जो वैल्यू दे रखी है वो भी 36 है, और जो एक्सपेक्टेड मैंने फॉर्मूला से निकाली वो भी 36 है, क्योंकि दोनों वैल्यूज मैच करी है, मतलब देर इज एक्सपेक्टेड लेवल ऑफ कॉम्पेंसेशन प्रेजेंट. सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस वन इज ऑप्शन नंबर ए, प्लस आई थिंक आई एबल टू हैंडल दैट क्विक मॉडिफाइड विंटर्स फॉर्मूला से अबिलिटी टू आंसर दिस. कंजेनिटल हार्ट डिजीज, ओके विल डू दैट इन कार्डियोलॉजी डॉक्टर, अभी थोड़ा सा फोकस नहीं करते हैं, इट्स अ वेरी सिंपल टॉपिक. अदरवाइज आप ऐप में जाइए, एबीजी के दो वीडियोस हैं एंड कंजेनिटल हार्ट डिजीज पे एक वीडियो है, उसको एक बार सुन लोगे तो आई थिंक सो आपकी जिंदगी थोड़ा सा कंपैरेटिवली रिलेटिवली ईजी हो जाता है. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं. बी सिम्टम्स का मतलब टीबी वाले सिम्टम्स. डॉक्टर, हाइपरोसमोलर कोमा में ना इंसुलिन की यूजुअली जरूरत नहीं होती है, द मेन ट्रीटमेंट इज हाइड्रेशन ऑफ द पेशेंट इटसेल्फ ओनली. सो द फ्लूइड विल बी इन बोथ डायबिटिक एमरजेंसीज, बोथ नॉर्मल सलाइन एंड हाइपरोसमोलर कोमा, इट इज नॉर्मल सलाइन दैट वुड बी प्रेफर्ड ओवर लैक्टेटेड रिंगर. आप दे सकते हो रिंगर लैक्टेट, ऐसा कुछ नहीं है. द ओनली थिंग इज पोटेशियम के जो वैल्यूज है फिर आपको एग्जैक्ट नहीं मिलेंगे ना. पोटेशियम इज लिटल बिट ऑफ पोटेशियम इज प्रेजेंट इन रिंगर लैक्टेट, सो दैट विल इंटरफेयर विद योर मेजरमेंट वैल्यू. सो यू वॉन्ट टू नो वट इज द एग्जैक्ट पोटेशियम स्टेटस इन अ पेशेंट, सो इट्स ऑलवेज एडवाइजेबल टू गेट नॉर्मल सलाइन. ओके जी, लेट्स फोकस ऑन द नेक्स्ट क्वेश्चन एट अवर डिस्पोजल. ही सेज विच इज करेक्ट अबाउट सेकेंडरी एड्रिनल इनसफिशियंसी, एंड लेट्स लुक एट वट यू गाइज हैव टू से, बिकॉज एड्रिनल इनसफिशियंसी वुड मीन दैट द डैमेज इज अकरिंग इन द पिट्यूटरी, एंड कंसिडरिंग दैट देर इज अ पिट्यूटरी डैमेज प्रेजेंट, we will then have to check out that there is going to be less stimulation of the adrenal gland, and ACTH actually does not stimulate the first layer of the gland and does not stimulate the release of aldosterone. I mean the first layer of the gland is controlled by the RAS system. ACTH का जो main action होता है या असर होता है वो second layer of the gland पे होता है. तो secondary adrenal insufficiency में mainly cortisol का deficiency present होगा. secondary एड्रेनल इनसफिशियंसी में मेनली कॉर्टिसोल डेफिशिएंसी होगा. द फर्स्ट लेयर इज नॉट अफेक्टेड, आई मीन द फर्स्ट लेयर विच प्रोड्यूसेस एल्डोस्टेरोन, इसका जो कंट्रोल है वो रैस सिस्टम के पास में होता है. द कंट्रोल ऑफ प्रोडक्शन ऑफ एल्डोस्टेरोन इज नॉट अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ एसीटीएच. सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस वन इज ऑप्शन नंबर ए. सारों ऑप्शंस में एसीटीएच एसीटीएच तो लो लिखा हुआ है, लेकिन जो मेन पॉइंट है आपको जो समझना है वो यही है कि भाई रेनिन रेनिन एंड एल्डोस्टेरॉन आर नॉट अंडर द इम्पैक्ट ऑफ एसीटीएच. सो बी और सी तो वैसे ही बार हो जाता है. एंड नाउ व्हेन यू लुक एट ऑप्शन नंबर डी, तो अगर रेनिन नॉर्मल होगा, मैं डी को मैंने क्यों रूल आउट किया, क्योंकि अगर नॉर्मल रेनिन होगा तो नॉर्मल रेनिन में एल्डोस्टेरॉन की वैल्यू तो मतलब नॉर्मल होनी चाहिए, वो लो नहीं होनी चाहिए. सो अगेन आई मीन दिस डज नॉट मेक सेंस ऑफ रूलिंग ऑप्शन नंबर डी, बिकॉज इफ रेनिन इज नॉर्मल देन एल्डोस्टेरॉन वैल्यू शुड ऑल्सो भी नॉर्मल. द करेक्ट आंसर फॉर दिस वन इज ऑप्शन नंबर ए. एंड या देर विल बी मल्टीपल रीजन्स बिहाइंड डेवलपमेंट ऑफ एड्रिनल इनसफिशियंसी. आई थिंक एवरीबडी वॉन्ट्स अ सी एन एस क्लास, तो करेंगे यार, विल डू सी एन एस एज वेल, विल डू कार्डियोवैस्कुलर ऑल्सो. सो आई थिंक एवरीबडी इज पम्प्ड अप फॉर दिस, सो विल डू दैट. बट आज के लिए जो है लेट्स ट्राई टू फोकस ऑफ द एस्पेक्ट्स हेयर. सो ओके जी, हैड टू रिमेंबर ऑल क्रोमोजोम सिंड्रोम्स एंड देयर फाइंडिंग्स. चलो सर, विल ट्राई टू डू दैट. अभी लेट्स द फोकस एट द जॉब एट हैंड. सेकेंडरी एड्रेनल इनसफिशियंसी का ट्रीटमेंट मुझे बता दो प्लीज, कमेंट इन द चैट बॉक्स. आप क्या दोगे? ऑप्शन है हाइड्रोकॉर्टिसोन, ऑप्शन नंबर टू है डेक्सामिथासोन. यू कैन इधर टाइप हाइड्रो फॉर हाइड्रोकॉर्टिसोन, और यू कैन टाइप डेक्सा फॉर डेक्सामिथासोन. लेट्स हैव लुक्स फॉर आंसर फ्रॉम यू गाइज. हाइड्रोकॉर्टिसोन वर्सेस डेक्सामिथासोन.
आंसर नहीं आया भाई अभी भी. मेन वन ऑफ द कॉजेस फॉर सेकेंडरी एडल्ट इन सब सर बड़े सारे कॉज है ना, इवन रेडिएशन एक्सपोजर से हो जाएगा. सो इट्स नॉट ओनली शेहान सिंड्रोम इन अ पेशेंट. एग्जैक्टली रौनक, एग्जैक्टली. आई मीन मुझे दोनों आंसर्स आए हैं. सो द आंसर फॉर दिस इज नॉट हाइड्रोकॉर्टिसोन. वी आर नॉट डिस्कसिंग प्राइमरी एड्रिनल इंसफिशियंसी. द आंसर इज डेक्सामिथासोन. वही तो कॉन्सेप्ट है सर, आपको यही तो समझना है कि सिर्फ कॉर्टिसोल की डेफिशियंसी है तो ऐसी दवाई देनी है ना जिसका प्राइमरी ग्लूकोकॉर्टिकॉइड एक्टिविटी हो, और प्राइमरी ग्लूकोकॉर्ट एक्टिविटी के लिए दैट इज वाई विल बी गिविंग डेक्सामिथासोन फॉर दिस पेशेंट. सो द करेक्ट वन फॉर दिस वन इज ऑप्शन नंबर ए. और बेसिक सा फंडा यही है यार कि आपको ये समझना है कि अगर ये एडिसन डिजीज होता, अगर ये प्राइमरी एडिसन डिजीज की प्रेजेंटेशन होती, तब जो ड्रग ऑफ चॉइस होता है दैट इज गोना बी आंसर्ड एज हाइड्रोकॉर्टिसोन. सो एड्रिनल ग्लैंड इज वन ऑफ द बिग टाइम निगलेक्टेड फैक्ट्स दैट वी इनकाउंटर. मतलब पिछले जो दोनों सवाल थे ना उसमें सब फटाफट फटाफट दो कॉम्प्लिकेशन कर लिए, बिकॉज डायबिटीज में तो यू ऑलवेज हैव टू रीड रिगार्डिंग आई मीन हाइपरस्मोलर कोमा, डायबिटिक कीटोसिडोसिस. सो एवरीबडी वॉज वेरी गुड विद द फर्स्ट टू क्वेश्चन दैट वी हैव डिस्कस्ड. बट देन एट द सेम टाइम वट यू नीड टू फोकस ऑन एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम इज एस्पेक्ट्स फॉर वेन वुड यू यूज हाइड्रोकॉर्टिसोन एंड वेन वुड यू बी यूजिंग डेक्सामिथासोन. आशिमा, देयर इज अ कंडीशन कॉल्ड एज कंजेनिटल एड्रिनल हाइपरप्लेजिया इन विच बोथ एल्डोस्टेरोन एंड डेक्सामिथासोन एंड बोथ कॉर्टिसोल इज लेस. सीएएच में ना सेक्स स्टेरॉइड बड़े होते हैं बच्चे में, वो होता है ना 21 अल्फा हाइड्रोक्सिलेज डेफिशिएंसी, उसमें एल्डोस्टेरोन की भी कमी होती है, कॉर्टिसोल की भी कमी होती है. तो क्योंकि उसका बीपी भी कम है, ब्लड शुगर भी कम है, तो उसमें हाइड्रोकॉर्टिसोन दे रहे होते हैं, है ना. बट कंजेनिटल एड्रिनल हाइपरप्लेजिया के कुछ वेरिएंट्स होते हैं जिनमें सिर्फ कॉर्टिसोल डेफिशिएंसी होगी, तो वहां पे हम डेक्सामेथासोन देंगे. बट प्राइमरली इन सीएएच व्हाट वी विल बी यूजिंग इज हाइड्रोकॉर्टिसोन अगेन. सो ओ ग्रेट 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 सौरभ, गुड टू हियर फ्रॉम यू. एंड एक बार अपने इंस्टीट्यूट भी मेंशन कर दो ताकि ये जितने चैट में हैं सब मोटिवेट हो जाएं कि वही अल्टीमेटली पहुंचना है वेयर सौरभ इज ऑल्सो देयर इन केस यू आर ओके विद दैट. एंड यस सौरभ, माई हार्टेस्ट कंग्रेचुलेशंस फॉर यू टू यू नो आई मीन ग्रेट ग्रेट टू हियर फ्रॉम यू दैट यू कम ऑल द वे ऑनलाइन एंड कमिंग बैक फॉर दिस वन. चलो आई थिंक वी आर सॉर्टेड फॉर दिस क्वेश्चन, प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड वन. एंड कुछ बेसिक एस्पेक्ट्स कर लेते हैं. सो हेयर द चैट्स वुड आई थिंक द चैट शुड जस्ट एक्सप्लोड एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. प्लीज टेल मी द स्क्रीनिंग टेस्ट फॉर फेओक्रोमोसाइटोमा. सो दैट्स वेयर वी आर डूइंग अ क्विक रिविजन एट दिस मोमेंट. The question says, what is the screening test for फेओक्रोमोसाइटोमा? Yes, guys. सबसे पहला जो टेस्ट आप लिखोगे फेओक्रोमोसाइटोमा के पेशेंट के लिए. एंड मैं वो भी मेंशन करूंगा, इफ़ यू आर एन एफ एम जी स्टूडेंट तो एफ एम जी में थोड़ा सा आंसर हटके है बिकॉज उसने रॉबिन्स के हिसाब से पूछा हुआ है. बट एनी वे लाइक लेट्स लुक एट द आंसर फ्रॉम योर साइड. सर वो एक्चुअली क्या है कि उस पे स्पेकुलेट करना जे अभी थोड़ा डिफिकल्ट है. बट हाँ आई थिंक आई मीन वी हैव अ लॉन्ग वे टू गो एज फार एज मेंटल हेल्थ इज इशूड एंड दैट शुड बी मेड नॉर्मल कि समबडी हैज एन इशू ही कम्स आउट एंड टेक्स मेडिकेशन फॉर द सेम. हाँ जी हाँ जी. तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा कि भाई क्या टेस्ट करेंगे हम, तो आपका जो आंसर है एक तो होगा 24 आवर यूरिनरी वैनियल मैंडेलिक एसिड. वो यार दैट इज नॉट अ वेरी टेक्निकली अप्रोप्रिएट आंसर फ्रॉम द हैरिसन परस्पेक्टिव. बिकॉज हमें क्या करना है कि हमें कैटेकोलामाइन्स के ब्रेकडाउन प्रोडक्ट को चेकआउट करना है. सो आइडली वी शुड बी गोइंग ऑन फॉर इज अ यूरिनरी फ्रैक्शनेटेड मेटानेफरिन वैल्यूज इन द पेशेंट. दिस इज द मोस्ट टेक्निकली अप्रोप्रिएट आंसर दैट इज फ्रैक्शनेटेड मेटानेफरिन वैल्यूज. हाउएवर इन वन ऑफ द एफ एम जी एग्जाम्स वॉट हैपन्ड वॉज दैट दिस मेटानेफरिन वॉज नॉट गिवन इन द ऑप्शन. दैट इज ओके, दैट इज वेयर यू कैन गिव आंसर एज वेनियाइल मैंडेलिक एसिड वी एम ए. सो वहाँ चलेगा. बट अदरवाइज इट इज 24 आवर यूरिनरी फ्रैक्शनेटेड मेटानेफरिन लेवल्स मच मोर ओवर एंड अबव वेनियाइल मैंडेलिक एसिड विच इज टू बी रिमेंबर्ड. तो आपने मेनली मेटानेफरिन को याद करना है. अब दूसरे सवाल पे आते हैं. वॉट इज द मेजर कैटेकोलामीन विच इज प्रोड्यूस्ड इन अ नॉर्मल इंडिविजुअल. वही ऑप्शन स्टैंडर्ड से हैं. नहीं, द आंसर इज नॉट एम आई बी जी डॉक, बिकॉज एम आई बी जी इज अ स्कैन दैट विल हेल्प अस इन पिकिंग अ फेओक्रोमोसाइटोमा. So we'll look at that. Yes, scalpel. What is the major catecholamine produced in normal individual? The question is for everybody. Epinephrine. आपने चार्ट में लिखना है epinephrine, norepinephrine या डोपामिन. एक सिलेक्ट कर लेना. ओ ग्रेट ग्रेट. महाराष्ट्र सौरभ, ग्रेट टू हियर फ्रॉम यू. ओके
ओके जी, सबका आंसर आ रहा है नॉरेपिनेफ्रिन। नॉरेपिनेफ्रिन सो मेजर जो कैटेगोलामिन नॉर्मल पर्सन में प्रोड्यूस होता है वो नॉरेपिनेफ्रिन नहीं होता है, जो नॉर्मल पर्सन में प्रोड्यूस होता है। मैंने रेगुलर क्लास में सिखाया भी हुआ है कि ट्यूमर हमेशा गड़बड़ करता है और ऑपोजिट ऑफ फिजियोलॉजी करता है। अगर मैंने आपसे ये पूछा होता कि व्हाट इज द मेजर कैटेकोलामीन दैट इज गोना बी प्रोड्यूस्ड बाय फेओक्रोमोसाइटोमा, देन द आंसर इज नॉरएपिनेफ्रिन। बट इफ यू लुक एट द क्वेश्चन, इट वाज अ फिजियोलॉजी बेस्ड क्वेश्चन, दैट वाज फॉर पार्ट ए ऑफ द इनिशियल पार्ट। इन अ नॉर्मल इंडिविजुअल इट इज नॉट नॉरएपिनेफ्रिन, इट इज एपिनेफ्रिन। आई विल रिपीट दैट अगेन गाइस, दैट मेजर कैटेकोलामीन इन अ नॉर्मल इंडिविजुअल वुड बी आंसर्ड बाय यू एज एपिनेफ्रिन, एंड इफ इट इज ट्यूमर देन ट्यूमर विल ऑलवेज डू ऑपोजिट ऑफ वट एवर फिजियोलॉजी विल बी डूइंग, एंड दैट इज वेयर द आंसर वुड बी गिवन एज नॉर एपिनेफ्रिन। सो आई मीन दैट एनी द ऑब्जेक्टिव इज टू मिनिमाइज दो सिली मिस्टेक्स। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। ही सेज वट इज एक्स्ट्रा एड्रेनल फेओक्रोमोसाइटोमा कॉल्ड एज, आई मीन एक्स्ट्रा एड्रेनल वुड मीन दैट द ट्यूमर विल बी प्रेजेंट विद रिस्पेक्ट टू द सिंपथेटिक चेन, बिकॉज सिंपथेटिक चेन के जो ऑरिजिन वाले सेल्स होते हैं, जो सिंपथेटिक चेन वाले या जो जो दैट्स ओके, आई मीन फॉर मल्टीपल एंडोक्रीन न्यूप्लेजिया एंड अदर थिंग्स आंसर्स आर गोना बी डिफरेंट, इट विल ऑल्सो डिपेंड ऑन द साइज ऑफ द ट्यूमर, बट वी आर फोकसिंग ऑन बेसिक्स एट द मोमेंट। ओके जी, इट वुड बी लोकेटेड इन ऑर्गन ऑफ जुकर कैंडल, बट फिनिक्स केम अप विद द करेक्ट इंफॉर्मेशन देयर दैट द नेम ऑफ एक्सट्राडल फेओक्रोमोसाइटोमा इज कॉल्ड एज पैरागैंग्लियोमा, एंड दिस पैरागैंग्लियोमा कहाँ पे प्रेजेंट होगा? तो पैरागैंग्लियोमा कैन बी इन द नेक एरिया, इट कैन बी इन द थोरैक्स, इट कैन बी इन द चेस्ट, मोस्ट ऑफ द टाइम इट वुड बी इन द एब्डोमिनल एरिया क्लोज टू द इन्फेरिपिक गैस्ट्रिक आर्टरी, एंड मोस्ट ऑफ द टाइम इट विल बी इन ऑर्गन ऑफ जुकर कैंडल, बट द टेक्निकल नेम फॉर द सेम वुड बी अ पैरागैंग्लियोमा। सो वी आर सॉर्टेड फॉर दिस वन। द नेक्स्ट वन सेज व्हाट इज द इन्वेस्टिगेशन चॉइस फॉर फेओक्रोमोसाइटोमा, सो दिस टाइम द टेस्ट वी आर गोना बी डूइंग इज अ प्लाज्मा मेटानेफ्रिन लेवल्स। सो अगेन आई मीन द डेरिवेटिव ऑफ कैटेगोलामीन्स आर द वन व्हिच आर टू बी टेकन इनटू कंसिडरेशन, सो प्लाज्मा मेटानेफ्रिन लेवल्स आर द इन्वेस्टिगेशन चॉइस फॉर फेओक्रोमोसाइटोमा। लेट्स हैव अ लुक एट द नेक्स्ट वन, व्हाट इज द इमेजिंग मोडालिटी ऑफ चॉइस फॉर फेओक्रोमोसाइटोमा। I hope I won't have to give options for this one because there's an update, and that update is the one that has been asked even in the FMG exam. So let's look at what would be the best way for identification. We are having a MRI in the options. Apart from MRI, we are having a PET CT also, and we are having MIBG. I'm giving you three options. We are having a PET CT also, we are having a MRI, and then it's MIBG scan as well. So please select at this moment which would be the best modality of choice for pheochromocytoma. See, that is the initial modality. That's the initial modality. दिक्कत क्या है? For people who are answering MRI, ऐसा नहीं गलत कह रहे हो. I mean MRI is the initial imaging modality to be done. But lots of time the tumor might be very very small, और वो छोटा tumor जो है वो दिखाई नहीं देगा. So यहाँ पे एक update है जो आपको याद करना है. That is we'll be doing a PET CT in this case. इसको याद कर लेना, दो ट्यूमर्स के लिए आपने एग्जाम में फॉलोइंग आंसर करके आना है, गैलियम 68 डोटाटेट पेट सीटी स्कैन। आई रिपीट दैट डेटा वंस अगेन, फॉर टू ट्यूमर्स जहां पे आपको अभी जो प्रेफर्ड इमेजिंग मोडालिटी आंसर करना है, बिकॉज अवर ऑब्जेक्टिव इज अर्ली अर्ली इन्वेस्टिग अर्ली डायग्नोसिस। सो फॉर टू ट्यूमर्स वेर यू हैव टू आंसर अ पेट सीटी, अ गैलियम 68 डोटाटेट पेट सीटी स्कैन, वन इज इंसुलिनोमा, and second is gonna be the topic that we are studying at the moment, that's gonna be pheochromocytoma. तो इसको please add कर लेना यार, वो concept ये मतलब क्यों ऐसा कोई update वाली बात नहीं है, मतलब मैं इसको सिर्फ highlight इसलिए कर रहा हूँ कि पहले तो देखो सीधा तो किसी का PET CT कहाँ कराते हैं, तो पहले तो MRI कराएंगे ना भाई, देखेंगे ट्यूमर है, बट पॉइंट है कि इफ द ट्यूमर साइज इज वेरी स्मॉल, द साइज ऑफ ट्यूमर लेस देन 1.5 सेंटीमीटर, MRI विल बी ब्लाइंड टू इट। तो वहां पे हमारा रोल हो जाता है कि भाई हम अर्ली आइडेंटिफिकेशन के पॉइंट ऑफ से आंसर करें। सो यस अजय, वी कैन डू MIBG स्कैन ऑल्सो, बट ये थोड़ा आप डेटा याद कर लेना, गैलियम स्कैन इज मच मोर सुपीरियर, गैलियम 68 डोटेटेड पेट सीटी सुपीरियर एज कम्पेयर टू MIBG। सो एड प्लीज ऑफ सर, वो आप बंद करके ऑन कर दो ना तो वो बंद हो जाएगा। तो फेओक्रोमोसाइटोमा इज एसोसिएटेड विद मल्टीपल एंडोक्रीन न्यूप्लेजिया, आपने बताना है कि कौन से वाला मल्टीपल एंडोक्रीन न्यूप्लेजिया में फेओक्रोमोसाइटोमा जो है वो एसोसिएटेड होता है। तो दैट्स गोना बी मल्टीपल एंडोक्रीन न्यूप्लेजिया टाइप टू, जिसको हम सिप्पल सिंड्रोम भी बोलते हैं, और पहले इसको मेन टू ए बोलते थे, अभी इसको मेन टू बोलते हैं, और मेन टू बी को बेसिकली या आई मीन प्राइमरी आंसर वुड बी डॉक्टर बंसाली वुड बी मेन टू ए ओनली, दैट इज सिप्पल सिंड्रोम।
And yep, Phoenix, you were right that I mean we'll incorporate that in both Men 2A as well as Men 2B slash Men 3 and Men 4. So स्कैल्पल से स्फेयोक्रोमोसाइटोमा इन्वेस्टिगेशन सर मैंने कर दिया रिजॉल्व, इसी को फॉलो कर लेना कि भाई 24 आवर यूनरी मेटानेफरिन पहले आंसर है फॉलोड बाय वेनाइल मैंडेलिक एसिड। इन्वेस्टिगेशन चॉइस तो ब्लड टेस्ट ही होता है पहला, इमेजिंग मोडालिटी क्या करेंगे तो MRI करेंगे, बट ज्यादा एक्यूरेट कौन सा है तो दैट वुड बी प्राइमरली आंसर्ड बाई यू एज MIBG स्कैन। वो यार एक टेबल है एक्चुअली, आई अंडरस्टैंड आपका कंसर्न क्या है, ये ना एक हैरिसन में एक टेबल दे रखा और वो इस टेबल में से डेटा उठा के पूछ लेता है, आई मीन व्हाट यू आर सीइंग एट द मोमेंट। आप चाहे तो इसका स्नैपशॉट लेके रख लेना क्योंकि आपकी क्वेरी आई तो मैंने मैंने ये टेबल रखा था आज, बिकॉज मोस्ट गाइज वुड बी कमिंग अप विद दिस क्वेरी कि सर दिक्कत होती है नो वी आर नॉट एबल टू रिमेंबर तो कहाँ पे किस चीज़ का आंसर करना है। तो आप देखिए ना सर यहाँ पे MIBG सेंटी स्कैन सेंटीग्राफी की सेंसिटिविटी 2+ दे रखी है और गैलियम स्कैन की जो ये लेटेस्ट टेबल है हैरिसन के करंट एडिशन से जिसमें सेंसिटिविटी ऑफ MIBG सेंटीग्राफी इज गिवन टू बी लेसर एज कम्पेयर टू दैट ऑफ गैलियम ड्यूटाटेट। सो आई हैव केप्ट दिस टेबल गाइस टुडे प्राइमरली बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट ये इश्यूज रहते हैं। आई मीन मोस्ट गाइस विल से सर अलग अलग जगह पे अलग अलग लिखा हुआ है, बट दिस टेबल फ्रॉम हैरिसन इज द फाइनल सोल्यूशन टू द यूनिवर्सल प्रॉब्लम दैट कम्स अप हेयर। सो इफ यू आर हैविंग एनी इश्यूज विद रिस्पेक्ट टू आंसरिंग, आई मीन जस्ट टेक अ स्नैपशॉट ऑफ दिस, वो प्लस प्लस आप काउंट करोगे तो वहां से आपको डेटा हो जाता है, डेटा क्लियर हो जाता है, एंड दैट इज वॉट आईव डन एट दिस मोमेंट ऑल्सो फॉर द करंट क्वेश्चन विच इज फेयोक्रोमोसाइटोमा एसोसिएट विद दिस इज मेन टू प्लस आई टोल्ड यू द टेस्ट ऑल्सो। सो लेट्स नाउ टॉक अबाउट कॉर्न सिंड्रोम विच वुड बी अ ट्यूमर। सो ही सेज व्हाट इज द स्क्रीनिंग टेस्ट फॉर कॉर्न सिंड्रोम, लेट्स हैव लुक एट एब्सोल्युटली आरुषि दिस इज फॉर अर्ली डिटेक्शन। आरुषि आपने जो लिखा दैट इज परफेक्टली करेक्ट, बट दैट वुड बी आंसर्ड विद रिस्पेक्ट टू अर्ली डिटेक्शन। इफ ही सेज पहले क्या करेंगे तो सीधा तो कोई भी पेट सीटी नहीं लिखता। ओके जी, लेट्स मूव ऑन टू स्क्रीनिंग टेस्ट फॉर कॉर्न सिंड्रोम फॉलोड बाय इन्वेस्टिगेशन चॉइस फॉर कॉर्न सिंड्रोम। सो कैन आई हैव द आंसर्स गाइस, स्क्रीनिंग टेस्ट फॉर कॉर्न्स प्लीज। एब्सोल्युटली फिनिक्स, यू आर स्पॉट ऑन। आज फिनिक्स इज ऑन फायर टुडे, आई मीन ही इज गिविंग दैट फायर वाला सिंबल आल्सो देयर, दैट्स गोना बी ARR एल्डोस्ट्रॉन रेनिन रेशियो इज द स्क्रीनिंग टेस्ट, एंड द इन्वेस्टिगेशन चॉइस फॉर दिस कंडीशन इज द वन व्हिच शुड बी आंसर्ड एज सलाइन इन्फ्यूजन टेस्ट, और इंस्टेड ऑफ सलाइन इन्फ्यूजन टेस्ट द ऑल्टरनेटिव टर्मिनोलॉजी दैट कुड बी रिटन इज अ सॉल्ट लोडिंग टेस्ट एज वेल। सो ग्रेट, कूल, आई मीन यू गाइज आर डूइंग ग्रेट टूडे एज फार एज इन्वेस्टिगेशन, एंड देन इज आस्किंग अबाउट ड्रग ऑफ चॉइस फॉर लिडल सिंड्रोम ऑल्सो, बिकॉज लिडल विल बी कजन ब्रदर ऑफ कॉन्स, लेकिन कॉन्स विल बी यूजिंग एल्डोस्टेरोन एंटागनिस्ट दैट इज स्पर्नोलैक्टोन, बट इन लिडल सिंड्रोम विल बी यूजिंग अ ड्रग विच विल ब्लॉक द इपिथीलियल सोडियम चैनल बिकॉज दिस इज ओवर एक्टिव इन दिस कंडीशन। And I think everybody remembers the name of the drug for the same. That is gonna be amiloride. So the data that I'm writing in red are like, you know, I mean, which I see usually people tend to forget. And then the couple of datas in white, which I would say are like must knows for you. The ones in black is routine. जो black से data लिख रहा हूँ ना routine सा data, उसमें मतलब I don't think so किसी में कोई ज़्यादा दिक्कत होने वाली है. But then the datas in red and white are like the ones which are mainly to be focused. लेट्स नाउ फोकस ऑन स्क्रीनिंग टेस्ट फॉर कुशिंग सिंड्रोम कि भाई हम क्या करेंगे। तो कुशिंग सिंड्रोम के लिए जो सबसे पहला टेस्ट हम कर सकते हैं दैट इज 24 आवर यूरिनरी कॉर्टिसोल वैल्यूज, एंड इंस्टेड ऑफ यूरिनरी कॉर्टिसोल वी कैन ऑल्सो यूज सलाइवरी कॉर्टिसोल एज वेल। आई मीन दैट्स द काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी दैट वी हैव दैट वी कैन बी यूजिंग सलाइवरी कॉर्टिसोल फॉर इवेल्युएशन। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस अनदर टेस्ट दैट इज यूज्ड इज ओवरनाइट डेक्सामेथासोन सप्रेशन टेस्ट, but if he says what is the best way for confirmation then your answer is low dose dexamethasone, because there are three of them, low dose dexamethasone suppression, then is going to be overnight dexamethasone suppression and high dose dexamethasone suppression. So if you follow the algorithm in the table you will notice that for initial screening we are using a overnight dexamethasone suppression, but specifically when he says best way for diagnosis of Cushing it would be a low dose dexamethasone suppression test. Okay, great, great. Everybody is doing great answers today. So endocrine is like you have अच्छे से पढ़ लिया. First test for ACTH dependent Cushing syndrome. ACTH dependent मतलब जैसे कि मैं चलो आगे बोलूँगा तो actually answer निकल आएगा. तो let's look at हाँ जी scalpel. That would be for ectopic source basically. हाँ जी हाँ जी. ACTH dependent Cushing syndrome.
डॉक्टर सिंपल वर्ड्स में ऐसे बोल सकता हूँ, कैन यू सप्रेस द लंग कैंसर विद डेक्सामेथासोन? यू कांट, बट यू कैन सप्रेस अ पिट्यूटरी एडिनोमा विद हाई डोसेज. सो फॉर डिफरेंशिएटिंग बिटवीन वेदर इट इज लंग कैंसर एज अ कॉज ऑफ एक्टोपिक और वेदर पिट्यूटरी एडिनोमा एज अ कॉज ऑफ एक्सेस ऑफ ACTH, बिकॉज सी ACTH विल बी एलिवेटेड विद लंग कैंसर एक्टोपिक सोर्स ऑल्सो एंड पिट्यूटरी एडिनोमा ऑल्सो. यू कैन सप्रेस अ पिट्यूटरी एडिनोमा बट यू नो एटलीस्ट पार्शली यू कैन सप्रेस, नो, बट लंग कैंसर कैनॉट बी सप्रेस. सो इन हाई डोज डेक्सामेथासोन सप्रेशन वट वी आर ट्राइंग टू डू इज वी गोइंग फॉर अ इटियोलॉजिकल डायग्नोसिस विद रिस्पेक्ट टू ACTH डिपेंडेंट कुशिंग सिंड्रोम, बिकॉज ACTH वैल्यूज आर एलिवेटेड बोथ बाय पिट्यूटरी एडिनोमा एंड लंग कैंसर. लंग कैंसर को दबा नहीं सकते बट पिट्यूटरी एडिनोमा विल एटलीस्ट पार्शली, मतलब कुछ तो शर्म करेगा, राइट, एंड वो थोड़ा बहुत फिजियोलॉजी को रिस्पॉन्ड करेगा. ओके जी, फाइन. फर्स्ट टेस्ट फॉर ACTH डिपेंडेंट कुशिंग सिंड्रोम. तो ACTH डिपेंडेंट कुशिंग सिंड्रोम का मतलब होता है पिट्यूटरी एडिनोमा प्रेजेंट है, और पिट्यूटरी एडिनोमा के लिए हम क्या करेंगे, तो हम MRI कर लेंगे. तो MRI हेड इज द इनिशियल टेस्ट टू बी डन, उसके बाद में हाई डोज डेक्सोना आएगा. गाइज, द फर्स्ट टेस्ट टू बी डन फॉर ACTH डिपेंडेंट कुशिंग सिंड्रोम इज MRI हेड. द बेसिक कंसेप्ट इज आई वॉन्ट इवेलुएट, आई मीन ACTH डिपेंडेंट हम कब बोलेंगे, वैन देर इज गोना बी प्रेजेंस ऑफ कुशिंग डिजीज इन अ पेशेंट, आई वॉन्ट इवेलुएट आ पिट्यूटरी एडिनोमा. सो MRI हेड विल हेल्प मी इन आइडेंटिफाइंग दिस. एंड ACTH इंडिपेंडेंट मतलब है कि भाई बंदे को ट्यूमर जो है वो एड्रेनल ग्लैंड के सेकेंड लेयर में है. सो इफ ही सेज ACTH इंडिपेंडेंट कुशिंग सिंड्रोम, इसका मतलब है कि उसको ट्यूमर पिट्यूटरी में नहीं है, जो एड्रेनल ग्लैंड का सेकेंड लेयर है, एड्रेनल ग्लैंड का सेकेंड लेयर है, उसमें एक ट्यूमर प्रेजेंट है. तो उसको पकड़ने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, तो उसको पकड़ने के लिए मैं CT एब्डोमेन कर सकता हूँ. तो योर आंसर वुड बी CT एब्डोमेन इन दिस पर्टिकुलर केस. सिंपल कंसेप्ट समझना यार, ये दोनों में से एक याद कर लेना, ये तो ACTH डिपेंडेंट या ACTH इंडिपेंडेंट. ACTH इंडिपेंडेंट का मतलब होता है, मतलब क्या होता है, तो ट्यूमर इन द सेकेंड लेयर ऑफ द एड्रेनल ग्लैंड, तो CT एब्डोमेन से पकड़ा जाएगा. और ACTH डिपेंडेंट जो है, जो कि ज्यादा लाइकली फॉर पूछने की पॉसिबिलिटी है, दैट इज गोना बी कुशिंग डिजीज, वेयर MRI head would be done. So yeah, SS, you are perfectly right for this one. I think ये दोनों में थोड़ा गड़बड़ रहे answers, but I hope that after my clarification ये clear हो गया होगा. आपको सो मतलब English से वो घुमाने की कोशिश कर रहा है, वो सीधा पूछ लेता है भाई Cushing disease के लिए क्या करोगे, या फिर adrenal adenoma के लिए क्या करोगे, तो उसकी जगह पे उसने English में घुमा दिया CT, ACTH dependent, ACTH independent का information introduce कर दिया. चलिए जी, अगले सवाल पे आते हैं. हाइपर पिगमेंटेशन ऑफ पाल्मर एंड सोल क्रीजेज अ सीन इन. तो कोई भी ऐसी कंडीशन जिसमें ACTH का राइज होता है, उनमें हाइपर पिगमेंटेशन कैन बी प्रेजेंट इन द पाल्मर एंड सोल क्रीजेज. द बेस्ट कॉज ऑफ दिस कैन बी एक्टोपिक ACTH प्रोडक्शन. दैट एक्टोपिक वुड बी लाइक होट सेल कैंसर ऑफ द लंग. देन अनदर रीजन वाई दिस कैन बी हैपनिंग इज जिसको बायलैटरल एड्रेनलेक्टमी कर दिया. तो अगर बायलैटरल एडलेक्टमी कर देंगे तो चेक चला जाएगा एंड ACTH के लेवल बढ़ जाएंगे. तो इवन नेल्सन सिंड्रोम वुड बी हैविंग हाइपर पिगमेंटेशन ऑफ पाल्मर एंड सोल क्रीजेस. एंड वेरी राइटली समबडी आंसर्ड एडिसन डिजीज ऑल्सो. एडिसन डिजीज में अगेन बिकॉज कॉर्टिसोल वैल्यूज आर लेस, ACTH वुड बी एलिवेटेड एंड दैट विल कॉज दिस हाइपर पिगमेंटेशन. सो दीज आर कपल ऑफ सिचुएशंस वेयर वील बी गेटिंग वेरी सिग्निफिकेंट हाइपर पिगमेंटेशन. मैं ओट सेल को पहले इसलिए लिखा बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट there is gonna be a very large amount of ACTH that is gonna be produced here. Sarthika said Nelson syndrome. तो यार logic यही है Sarthika इसका, कि आपने patient का bilateral adrenalectomy किया है, उसको मान लो bilateral adrenal adenomas थे, तो आपने adrenal gland निकाल दिया. अब जब adrenal gland निकाल दिया तो adrenal gland क्या करता है, वो it produces a check mechanism. वो एक check mechanism introduce करता है on the adrenal gland. अब check mechanism ही चला गया तो ACTH खूब ज़्यादा बनेगा, और ACTH की पार्शल MSH एक्टिविटी होती है जिसकी वजह से ये हाइपर पिगमेंटेशन कर देता है. तो नेल्सन सिंड्रोम इज सीन आफ्टर कब, बायलैटरल एड्रेनलेक्टमी, और उसमें होता क्या है, तो हाइपर पिगमेंटेशन, क्योंकि कंट्रोल जो होता है पूरा वो लूज हो जाता है. सो जॉन एफ कैनेडी का, हाँ मैंने एग्जाम्पल दिया, ही वॉज सफरिंग फ्रॉम एडिसन डिजीज एंड ही वॉज शॉर्ट एक्चुअली, बट देन बींग अ विक्टिम ऑफ पेशेंट ऑफ एडिसन डिजीज हिज पॉसिबिलिटी ऑफ गोइंग इन टू शॉक वुड बी रिलेटिवली मच मच हायर. So we are sorted for these questions in this particular case. Farooq gave up a good one. Let's try to solve another question. And the question says, Cushing disease ka matlab hota hai ki there is a pituitary adenoma present. Cushing syndrome broad term hai, aur Cushing disease ka matlab pituitary adenoma. I mean, Cushing disease is a cause of Cushing syndrome. Aisa samjha sakta hu, kyunki Cushing syndrome ka main karan jo hota hai, wo to steroids ka intake hota hai. But Cushing disease mein pituitary adenoma marker ke aana. Chaliye, agle sawal pe aate hain.
most common form of diabetic neuropathy. Diabetes will be causing, I mean, diabetic neuropathy is overall the commonest long-term complication. तो आई थिंक वी कैन सॉल्व इट देयर. रूटीन सही है सर, सिंपल. यस, मोस्ट कॉमन फॉर्म ऑफ डायबिटिक न्यूरोपैथी वुड बी सो ए वर्सेस ऑटोनॉमिक न्यूरोपैथी भी आ रहा है. ऑटोनॉमिक न्यूरोपैथी में होगा क्या यार? देखो, ऑटोनॉमिक न्यूरोपैथी में द मैनिफेस्टेशंस वुड बी इन द फॉर्म ऑफ पोस्टरल हाइपोटेंशन और दे कैन बी अ कॉन्स्टिपेशन, दे कुड बी डायरिया अकरिंग इन दिस पेशेंट. सो वो सबसे कॉमन प्रेजेंटेशन तो नहीं होती है ना. मतलब आई मीन या डायबिटिक्स इन द लेटर पार्ट विल बी हैविंग दिस डायबिटिक डायरिया, डायबिटिक कॉन्स्टिपेशन. सो येस, ऑल दीज कॉम्प्लिकेशंस आर बाउंड टू हैपन, बट एट द सेम टाइम आई मीन दैट्स नॉट द कॉमनेस्ट प्रेजेंटेशन. कॉमनेस्ट क्या होती है? पेशेंट बोलता है जी कि रात को सोने में दिक्कत है, पाँव के सोल्स में उसको बर्निंग सेंसेशन प्रेजेंट हो रही है. सो मोस्ट ऑफ द टाइम इन बोथ द फीट ऑफ द पेशेंट देर इज गोना बी अ डैमेज टू द नर्व्स एंड दैट कुड बी प्रेजेंट इन हैंड्स ऑल्सो. सो आई मीन डिस्टल सिमेट्रिक पॉलीन्यूरोपैथी इज द कॉमनेस्ट प्रेजेंटेशन. द आंसर फॉर दिस वन इज ऑप्शन नंबर बी. इट्स अ डिस्टल सिमेट्रिकल, क्योंकि मेनली जो मैनिफेस्टेशंस हैं दैट वुड बी सीन इन द हैंड्स और इन द फीट, मोस्ट ऑफ द टाइम इन द फीट. सो दैट्स वाई इट्स अ डिस्टल सिमेट्रिकल न्यूरोपैथी. मुझे सी बड़ा प्रोमिनेंट आंसर आ रहा है, मोनोनोराइटिस मल्टीप्लेक्स. तो मोनोराइटिस मल्टीप्लेक्स होता क्या है? तो जैसे मल्टीप्लेक्स में मल्टीपल मूवीज चलती हैं, वैसे ही मोनोराइटिस मल्टीप्लेक्स में मल्टीपल मोनोन्यूरोपैथीज होती हैं. मोनोन्यूरोपैथीज मतलब उसको क्लॉ हैंड भी हो जाएगा, उसको टार्सल टनल सिंड्रोम भी हो जाएगा, उसको फुट ड्रॉप भी हो जाएगा. भाई नॉर्मली तो एक मरीज में ऐसे होगा ना, एक पेशेंट आएगा क्लॉ हैंड वाला, एक आएगा फुट ड्रॉप वाला, एक आएगा टार्सल टनल सिंड्रोम वाला, एक ही मरीज में सारे हो जाएं. तो मतलब मल्टीपल पॉलीन्यूरोपैथीज आर डिफरेंट लेवल. जैसे मैंने बोला कि भाई एक मल्टीप्लेक्स में अलग अलग जगह पे मूवीज चल रही हैं, अलग अलग मूवीज चल रही होती हैं, वैसे यहाँ पे क्या है कि एक ही आदमी में मल्टीपल लेवल पे मल्टीपल इंडिविजुअल नर्व्स इन्वॉल्व हो रही हैं. सो ये कब मिलता है? तो ये तो कॉमन प्रेजेंटेशन है ना, पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा के साथ में. मोनोराइटिस मल्टीप्लेक्स कहाँ पे मिलता है? तो लेप्रसी के साथ में मिलता है. आई मीन वन ऑफ द लीडिंग कॉजेस फॉर मोनोनोराइटिस मल्टीप्लेक्स इज गोना बी लेप्रसी एंड देन अनदर कॉज फॉर दिस वुड बी पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा. जस्ट गो बाय इंग्लिश डॉक्टर समाल. द लॉजिक इज इन मोनोनोराइटिस मल्टीप्लेक्स द मल्टीप्लेक्स इंप्लाइज मल्टीपल इंडिविजुअल नर्व्स गेटिंग इन्वॉल्व. द लीडिंग कॉज ऑफ दैट इन डेवलपिंग कंट्रीज इज लेप्रसी. लेप्रसी विल कॉज मल्टीपल इंडिविजुअल नर्व्स गेटिंग इफेक्टेड. And then the point is that see multiple sclerosis LEMO, why not? Because multiple sclerosis will mainly affect the brain and a part of the spinal cord, but not peripheral nerves. I mean, multiple neuropathy is not a disease. Multiple neuropathy is not a multiple sclerosis is not a disease of the peripheral nerves. So that's gonna be ruled out. And then monoaritis multiplex, I mean that's itself a question. You know, what is the leading cause of monoaritis multiplex? Your answer is vasculitis, because the blood supply of the nerves would also be hampered, and that's why the manifestation would be occurring. So I think that makes it easier. And the commonest form of diabetic neuropathy is distal symmetrical polyneuropathy. I mean multiple nerves would be involved, and I mean which fibers would be involved? So it's not gonna be the large myelinated fibers. Diabetes causes damage to small unmyelinated C fibers, which is why a lot of these patients would be having pain or discomfort or allodynia, where even touching the soles of the foot will be causing perception of pain in this patient. So unmyelinated C fibers are the ones which are going to be affected in this patient. Answer to our question is option number B, neurosyphilis. Again, doctor, like you said, neurosyphilis, so it's a disease which will be affecting the brain and mainly the spinal cord. So involvement of peripheral nerves would be a little less likely. So I would not rate it as a very, very plausible reason. And anyway, the incidence of syphilis nowadays is very less, right? So we are talking about common causes. Vasculitis and leprosy are one of the leading ones. So I think we are sorted for this question. The answer for this one is option number B, and let's look at the next one. I think I've already solved it for you guys. What is the test that we do for ACTH independent Cushing syndrome? Do take care of the fact it's not dependent, it is independent. As I've explained, yes, I'm waiting for answers here. I mean, you should be jumping on to this one. Yep, Siddhant, you're right. We'll be doing a monofilament test in the patient. You know, a 10 number ka monofilament would be used. Okay. Pain is not felt by आप डॉक्टर साहब स्कैल्पल, यू लिसन टू दैट फीचर वंस अगेन. नो, नॉन हीलिंग अल्सर हैज अनदर रीजन ऑल्सो. आई मीन पेन इज नॉट द प्राइमरी रीजन. द मेन रीजन वाई दे डेवलप अल्सर इज एंजियोपैथी. नो, इफ दे वॉकिंग बेयर फीट एंड दे गेट इंजर्ड इन द फुट, द हीलिंग प्रोसेस इन अ डायबिटिक इज स्लो.
So that's the main reason for non-eating ulcer, not the pain. Pain is just that there would be neglect. Okay, so for ACTH independent, as I've explained, it's gonna be a tumor in the second layer of the adrenal gland. So we just need to pick up that tumor, and therefore we'll be doing a CT abdomen in this case. The correct answer for this one is option number B. And in case the question was asking us regarding ACTH dependent Cushing syndrome, that's gonna be pituitary adenoma. Then we would be sort on or spot on with answering as A for this one. So great, great. I think most guys were able to pick it up after the explanation that I had provided. We'll do that in neurology, right? So let's not focus on Eno at this particular point of time. But I will do the intranuclear ophthalmoplegia, pretty straightforward one. Okay. Let's move on to the next one. This is causes of Cushing syndrome. So we are aware that one of the leading causes why Cushing syndrome can be developing in a patient is obviously iatrogenic steroids. You guys can comment on the remaining ones. Can you tell me a tumor apart from Oat cell lung cancer? Can you tell me a tumor apart from Oat cell lung cancer which can be causing development of Cushing syndrome? So I'm writing one of the common ones that you guys should be aware of. But the question for you guys is which lung tumor can be contributing to development of Cushing syndrome apart from the ones that are already on the board. And this tumor will be affecting the heart also subsequently. Yeah, we can pick up the purple striae, so that's pretty cool. I mean, we can pick up the buffalo hump in this case. Exactly, Neuron was the first one to comment there. Good job, Neuron. Buffalo hump is what we can pick up in this case. We can pick up the moon phases in this case. And then obviously we can pick up these purple striae, violet purple slash violet striae. That helps us know that we are having some metabolic issue in this patient. So we'll be doing a 24-hour urinary cortisol for this patient. And yes, the question that I put up was which tumor will be responsible. The name of the tumor that I was looking for, and some people did answer that, would be carcinoid tumor. And yes, guys, once you've answered that, please comment in the chat box. Quick answers there. In carcinoid syndrome, which valvular lesion is seen? Carcinoid tumor as a disease will be having excess production of serotonin. And once the serotonin will be flowing into the heart, it will be causing damage to the heart valves also. Yeah, Lebanon sticks is a very classical manifestation that we see in this condition. Yes, guys, can you let me know which heart valves are going to be involved? Oat cell cancer, we already talked about, right? That small cell cancer, oat cell cancer, to ek hi baat hoti na. Carcinoid tumor. Yes, Dr. Shyam was the first one to mention there. The mnemonic for that is TIPS, that is tricuspid insufficiency, and then would be pulmonic stenosis, is the valvular regions, the valve involvement, because serotonin would be causing damage in the heart. So the valve damage that is seen in both tricuspid insufficiency and pulmonic stenosis as well. Absolutely. And the test that we'll be doing in this patient would again be a urine test, that is 24-hour urinary 5-HIAA levels, that is hydroxyindole acetic acid levels, are one of the tests that would be done for identification of carcinoid tumor. And carcinoid tumor can also produce ACTH, and because of that, the manifestations of Cushing syndrome would be occurring in a patient. Yes, Jatin, you are spot on for that. Abhishek, yes, you're right. Great, great. Dr. Naji Samad, you also gave the correct answer for this one. So I think we are sorted for this slide. Let's move on to the next one. This was anyway a table that I thought I should be showing you because this is the main reason why we are discussing. This is from where they'll put up questions, ACTH independent Cushing, or they'll put up question from ACTH dependent Cushing where you'll be doing a MRI pituitary. So I thought that I'll just show you this table as well. Okay, let's focus on the next question at hand. He says, what is the most common site of a diabetic foot ulcer? Because our topic today is endocrinology, so diabetes will enjoy a major chunk of those questions. Cortisol has apexia. Cortisol has an inhibitory effect on the release of vasopressin, inhibitory control. If cortisol values will decrease, then vasopressin production will increase. It will cause more water to come in, and more water will cause hyponatremia. So I think apexia, with that your question is sorted out. I'll repeat that again, inhibitory control over vasopressin. Agar wo inhibitory control chala gaya to vasopressin zyada hoke pani zyada khichega to hyponatremia develop ho jata hai. So yes, apexia, I've already answered you. I think aap dekho, yes.
मोस्ट कॉमन साइट ऑफ अ डायबिटिक फुट अल्सर, तो एक आ रहा है डॉर्सम ऑफ द फुट, डॉर्सम मतलब पाँव के ऊपर आ जाएगा। अरे डायबिटिक फुट अल्सर डॉर्सम ऑफ द फुट में थोड़ी ना होगा यार, द आंसर इज नॉट सी गाइस, डॉर्सम में थोड़ी ना होता है, पाँव के ऊपर थोड़ी ना होगा, पाँव के नीचे होगा ना। सर अ डायबिटिक वेंट फॉर अ मॉर्निंग वॉक, वो पार्क में गया, और जब पार्क में गया बड़े वोकल वोकल से सी आ रहे हैं मेरे पास में, यार डॉर्सम ऑफ द फुट कैसे आंसर होगा। मेडियल मैल्यूलस भी आंसर है, मेडियल मैल्यूलस इज अ साइट फॉर वेनस अल्सर। कम ऑन गाइस, इसको सिली मिस्टेक बोलते हैं, आपने ध्यान से क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं है। मीडियल मेलुलस इज अ साइट फॉर वेनस अल्सर, और ये मैंने समझाया भी हुआ है यार, ये तो रूटीन जो फेस टू फेस क्लास होती है उसमें भी समझाया हुआ है कि भाई मीडियल मेलुलस वाला अल्सर तो गेटर्स एरिया में प्रेजेंट होता है, दैट्स अ वेनस अल्सर ड्यू टू वेरिकोज वेन, सो आंसर कैन नॉट बी ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर ए। गेटर्स एरिया मतलब मीडियल मेलुलस और उससे थोड़ा सा ऊपर इन द एरिया रिलेटेड टू मीडियल पार्ट ऑफ द शिन, एंड देयर वुड बी हाइपर पिगमेंटेशन प्रेजेंट ऑल्सो। एंड देन डॉर्सल ऑफ द फुट तो पाँव के ऊपर हो गया ना, सोल ऑफ द फुट में होता है। सर जब आप वेन यू विल स्टैंड तो आपके पाँव का वजन कहाँ पे पड़ेगा, आई मीन वेन यू स्टैंड, तो लाइक यू नो इफ दिस इज अ फुट इम्प्रिंट, इफ यू स्टैंड वेयर द वेट ऑफ योर बॉडी विल फॉल, द वेट ऑफ योर बॉडी विल बी फॉलिंग ऑन लेट मी से द टोज, आई मीन वेन यू स्टैंड नो द वेट ऑफ योर बॉडी विल फॉल ऑन योर टोज, एंड देन द वेट ऑफ योर बॉडी विल फॉल ऑन योर मेटाटार्सल हेड्स ऑल्सो, एंड द वेट ऑफ द बॉडी विल ऑल्सो फॉल ऑन द हील। तो अगर डायबिटीज में अल्सर बनेगा तो वो कहाँ पे बनेगा, तो मोस्ट ऑफ द टाइम वो अल्सर सोल ऑफ द फुट में बनेगा, एंड इट वुड इधर बी लाइक ऑन द ग्रेट टो ऑफ द पेशेंट, और इट कैन बी मेटाटार्सल हेड्स पर से, और इट कैन बी ऑन द हील ऑफ द पेशेंट। सो दिस वुड बी ऑप्शन नंबर टी, द ग्रेट टो इज वन ऑफ द फ्रीक्वेंट साइट्स। इफ यू बीन टू अ हॉस्पिटल यू विल यूजली नोटिस द डायबिटिक पेशेंट जो है दे'ल एंड अप विद यू नो जैसे बेयर फुट, उसको किसी ने बोला कि सर सुबह उठ के ना मॉर्निंग वॉक करा करो, बेयर फिट वॉकिंग करो, तो वो बेयर फिट वॉकिंग कर रहा था तो पाँव में चोट लगी भी। इफ यू वॉकिंग तो योर टोज आर लाइक द एंटीरियर मोस्ट पार्ट ऑफ योर फुट विच इज वल्नरेबल टू, इफ यू टेकिंग अ स्टेप फॉरवर्ड ना, तो जब आपका पाँव आगे जाएगा तो योर योर फुट इज गोना बी मोस्ट वल्नरेबल टू एनी काइंड ऑफ मिनिमल ट्रामा, तो उसकी वजह से आई मीन इस टाइप का इंजरी का मैनिफेस्टेशन आ सकता है। सो दिस इज लाइक हाँ, कोई बात नहीं, मतलब गलत हो गया तो कोई बात नहीं, आई थिंक वो जल्दबाजी में ना, क्योंकि अभी क्वेश्चन सही जा रहे थे तो एवरीबडी गॉट एक्साइटेड एंड क्या, नहीं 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 इसको कर लेते हैं। ओके लिमो, ग्रेट ग्रेट ग्रेट, या दे ऑलवेज गिव अ केस राइट, डायबिटिक फुट अल्सर इज लाइक ऑलवेज अ केस विच वुड बी गिवन, बर्जर इज ऑन द डॉर्सम ऑफ द फुट, सो आई थिंक गोना रीड मेड नोट्स ओनली नाउ। इसके लिए तो मेन नोट्स की जरूरत नहीं है मेरे हिसाब से, ऑनेस्टली डायबिटिक फुट अल्सर विल बी ऑन द सोल ऑफ द फुट नो, सो आई डोंट थिंक सो दैट फॉर दिस वन एटलीस्ट, मे बी फॉर प्रीवियस वंस इफ यू सेइंग ओके, बट एटलीस्ट डॉक्टर लव आई कुड नॉट पिक अप योर पॉइंट, या ठोकर लग गई होगी ना उसको पाँव से चलते चलते, तो तभी तो। हर्ष इज हाउ टू डिफरेंशिएट बिटवीन आर्टेरियल अल्सर एंड वेनस अल्सर बाय लुकिंग, सर वो इमेज में आर्टेरियल अल्सर में हमेशा गैंग्रीन दिया होगा ना, टोज ब्लैक होंगे, हिस्ट्री में स्मोकर देगा, कंस्ट्रक्शन वर्कर देगा, बताएगा कि वो बीड़ी पीता है, उसके टोज में ब्लैकनेस होगी ना, तो दैट वुड बी इम्पेंडिंग गैंग्रीन इन द पेशेंट। सो करेंगे करेंगे डॉक्टर्स कट, अभी बहुत सारे सेशंस प्लान है, सो वील बी डूइंग कार्डियोलॉजी न्यूरोलॉजी ऑल्सो। 21st को है विक्रांत, वी विल बी डूइंग क्वेश्चंस देयर, दैट वुड बी मिक्स्ड बैग अगेन। चलो जी नेक्स्ट, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन, डायबिटीज का जो रिस्क है दैट वुड बी इंक्रीज विद द यूज ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग ड्रग्स, थोड़ा फार्माकोलॉजी बेस्ड क्वेश्चन है। डायबिटीज रिस्क इज इंक्रीज विद यूसेज ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग ड्रग्स, ऑप्शन आपके सामने ही है, स्टार्टिन है, बीटा ब्लॉकर, एस इनहिबिटर और इजेटिमाइब। सो हाउ टू कवर एवरीथिंग अनोनिमस, इट्स नॉट पॉसिबल टू कवर एवरीथिंग, बट ट्राई टू फोकस ऑन कॉमन टॉपिक्स विच आर ऑलवेज आस्क्ड, स्पेशली द वंस लाइक डायबिटीज, थायराइड, फ्रॉम एंडोक्रोलॉजी परस्पेक्टिव आई एम टॉकिंग अबाउट पिट्यूटरी एडिनोमा इज देन दे लव टू आस्क अबाउट प्रोलैक्टिनोमास, सो लेट्स ट्राई टू सॉल्व इट देयर। ओके यस गाइस, विच ड्रग वुड बी इंक्रीजिंग द रिस्क ऑफ डेवलपमेंट ऑफ डायबिटीज, आई एम गेटिंग बीटा ब्लॉकर एज एन आंसर एज अ प्री डोमिनेंट वन, साकिब सेज दैट इसी प्रोप्रलॉल के साथ में तो चलेगा बट नॉट कार्डियो सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर्स। गाइज इन दिस क्वेश्चन वेल द आंसर कैन नॉट बी सी वर्सेज डी, यू हैव टू सिलेक्ट बिटवीन ए वर्सेज बी, एंड मोस्टली जो बीटा ब्लॉकर्स होते हैं जैसे कि अगर आप यूज़ कर रहे हो मेटोप्रोलॉल या कार्वेडोलॉल तो उनके साथ में तो नहीं होता है, मोस्ट ऑफ द टाइम आप कार्डियो सिलेक्टिव तो यूज़ करते हो,
I mean, most of the time you'll be using metoprolol, you'll be using carvedilol. They do not cause diabetes mellitus, or they do not cause a derangement of HbA1c. The highest risk is seen with statins. Statins के ऊपर जो वार्निंग है उसमें ये लिखा ही होता है ना, statins, HMG, coenzyme A. Guys, it is not B, it is A. It is statins which tend to cause a derangement of HbA1c in a patient. So the drugs that you should be knowing, जिनसे HbA1c बढ़ जाता है. I mean, which drugs would be causing a derangement of HbA1c, the common prescription wale, then the first answer that you need to remember is hydrochlorothiazide. Has been asked in the exam in the previous years. The second one that can cause a derangement is a non-selective beta blocker like propranolol, which is not very commonly prescribed. And the third one which can contribute to this would be HMG coenzyme A reductase inhibitors, that is gonna be statins. I mean, these are like commonly used drugs which can cause a HbA1c elevation or can be responsible for a diabetic patient who supposedly was having a good control under your care and suddenly the values are getting deranged in the patient. So, yep, Phoenix, you're right. I mean, if you read pharmacology, this can be solved on the basis of this. I said, I mean, this is list तो बहुत बड़ी है, but at least ये तीन आपको आने चाहिए. I mean, I'll not get into antiretroviral drugs at this moment, which can again cause derangement and can cause derangement of blood sugar values. Yeah, Saurabh, we'll be doing cardiovascular and other systems also. Meet says, is it reversible? Yes, very much reversible, sir. I mean, if you stop these drugs, you cannot stop the drug completely, but if you do a dose adjustment, you can make a slight improvement with this derangement in this particular case. So, yes, Monica, will be doing CVS subsequently. चलो जी, नेक्स्ट करते हैं. 50-year-old पेशेंट इज हैविंग अ लो पीटीएच विद कॉज ऑफ डेथ इन डायबिटिक कीटोसिडोसिस इन चिल्ड्रन. सर, आई थिंक आई हैव गिवन रेफरेंस फॉर द सेम आल्सो ना, फ्रॉम ओपी घई. ही इज मेंशनड द लीडिंग कॉज ऑफ डेथ इज सेरिब्रल एडिमा. आपने इलाज नहीं किया तो डिहाइड्रेशन हो जाएगा. तो आई नो वो कई जगह पे आंसर डिहाइड्रेशन भी चल रहा है. आई नो आप रेफरेंस दोगे. आपने चैनल का रेफरेंस नहीं देना, आपने टेक्स्ट बुक का रेफरेंस देना. तो मैंने जो रेफरेंस दिया वो ओपी गई का है वो. ओके जी, यस फोनिक्स, प्रोटीज इनहिबिटर्स वुड आल्सो कंट्रीब्यूट टू रिस्क ऑफ मेटाबॉलिक सिंड्रोम. एंड स्कैल्पल क्वेश्चंस करो तो आपको प्रैक्टिस करनी है. एंड ये मतलब कॉन्फिडेंस वाली जो बात है वो तो ऑलवेज रहता ही रहता है इशू. वाई दे वॉन्ट अस टू डू सिली मिस्टेक्स इन द स्क्रीनिंग एग्जामिनेशन. नो डॉक्टर, आई थिंक वील टेक इट ऑन आवर सेल्व. वी टेंड टू गेट नर्वस एंड आई थिंक इट्स जस्ट अ पार्ट ऑफ ग्रोइंग अप. ऑल आई कैन से दैट इट हैपन्स विद ऑल ऑफ अस, बट देन इफ वी जस्ट पुट आर हेड टुगेदर एंड फोकस ऑन क्वेश्चन एट हैंड, वी कैन सॉल्व थिंग्स अप. ओके, लेट्स लुक एट द नेक्स्ट वन. पेशेंट इज हैविंग अ लो पीटीएच विद सीरम कैल्शियम ऑफ 12. सो देर इज अ हाइपर कैल्सीमिया प्रेजेंट इन अवर पेशेंट एंड ही सेज विच ऑफ द फॉलोइंग विल बी करेक्ट अबाउट दिस पर्टिकुलर केस. ही सेज वर्कअप विद अ पेट स्कैन फॉर पैराथ्रॉइड एडिनोमा. सो पैराथ्रॉइड एडिनोमा विल बी हैविंग हाई पीटीएच एंड अवर पेशेंट इज हैविंग लो पीटीएच. सो आंसर कैन नॉट बी ऑप्शन नंबर ए बिकॉज टेक्नीशियन 99 स्कैन स्पेक्ट स्कैन फॉर पैराथ्रॉइड एडिनोमा वुड इंप्लाई दैट द पीटीएच वैल्यूज वुड बी एलिवेटेड इन दिस पर्टिकुलर केस. फरहीन सुल्ताना, यू पिकिंग अप द डेटा वेरी वेल. बी सेज वर्कअप फॉर जीन एस जी फॉर हाइपोपैराथायरायडिज्म. सो हाइपोपैराथायरायडिज्म विल बी हैविंग लो कैल्शियम एंड अवर केस पेशेंट इज हैविंग हाई कैल्शियम. सो इवन बी कैन नॉट बी द आंसर. आई रिपीट दैट अगेन, व्हाई ए इज नॉट द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, बिकॉज पैराथायरायड एडिनोमा विल हैव अ हाई पीटीएच. एंड वाई बी कैनॉट बी द आंसर बिकॉज इट विल बी हैविंग हाइपोपैराथायरायडिज्म मीन्स लो कैल्शियम. आई मीन दिस शुड बी हैविंग लो कैल्शियम, लो पीटीएच एंड दैट इज अगेन नॉट सेटिस्फाइंग अवर जॉब. देन सी इज मेन सिंड्रोम एंड डी वुड बी पेट स्कैन फॉर मेलेग्नेंसी. सो वट यू टू अंडरस्टैंड इन दिस केस इज दैट इवन विद मेन सिंड्रोम देर वुड बी प्रेजेंस ऑफ पैराथ्रॉइड एडिनोमा ओनली. आई मीन ऑप्शन नंबर ए एंड सी वुड मीन द सेम ओनली, बिकॉज इफ यू आर टॉकिंग अबाउट मेन वन, पैराथ्रॉइड एडिनोमा में भी सेम चीज होगी दैट पैराथ्रॉइड एडिनोमा विल बी कॉजिंग पीटीएच टू बी हाई एंड कैल्शियम ऑल्सो टू बी हाई एंड दैट इज द मेन रीजन. आई मीन यू गाइज आर एबल टू सॉल्व दिस. द करेक्ट आंसर फॉर दिस वन इज ऑप्शन नंबर डी, दैट इज वर्कअप विद अ पेट स्कैन फॉर मेलिग्नेंसी, बिकॉज इफ अ पेशेंट इज हैविंग लंग कैंसर देन लंग कैंसर विल बी कॉजिंग प्रोडक्शन ऑफ पी टी एच आर पी. पी टी एच आर पी इज पी टी एच रिलेटेड पेप्टाइड. सो जब पी टी एच आर पी बनेगा तो बॉडी विल गेट कन्फ्यूज बिकॉज इट विल स्टार्ट बिहेविंग लाइक पी टी एच. जो ओरिजिनल पी टी एच का प्रोडक्शन होगा
इफ अ पर्सन इज हैविंग अ लंग कैंसर तो ओरिजिनल जो पीटीएच का प्रोडक्शन होता है वो लेस हो जाएगा. दो पीटीएच आरपी विल बी एक्टिंग ऑन द बोन एंड विल बी कॉजिंग एलिवेटेड सीरम कैल्शियम. सो द बॉटम लाइन इज दैट जब लंग कैंसर पीटीएच बनाता है तो वो पीटीएच जैसा मॉलिक्यूल बनाता है, पीटीएच नहीं बनाता, इट इज पीटीएच आरपी. द नेम इज पीटीएच आरपी, मतलब पीटीएच रिलेटेड पेप्टाइड. तो ओरिजिनल जो एंडोजीनस जो बॉडी में बन रहा होता है पैराथ्रॉइड ग्लैंड में, वो एंडोजेनस पीटीएच की प्रोडक्शन कम हो जाती है. एंड दैट इज व्हाट इज आस्क्ड इन दिस एमसीक्यू हेयर. सो द कॉन्सेप्ट टू बी रिमेंबर्ड इज दैट इन पेशेंट्स ऑफ लंग कैंसर पीटीएच विल बी लेस बट स्टिल कैल्शियम विल बी मोर. व्हाई? द रीजन फॉर दैट लो पीटीएच इज द फीडबैक मैकेनिज्म दैट इज ऑपरेटिंग बिकॉज द लंग कैंसर इज प्रोड्यूसिंग दैट chemical which is behaving like PTH but is not true PTH. This is paraneoplastic manifestation. This is what you see with squamous cell cancer of the lung. Very great. Rahul, then I think Rahul Pradeep, a lot of people have mentioned this very correctly that is squamous cell cancer is responsible for this manifestation. So great, I think most guys have got the correct manifestation there. Addisonian crisis, yes, Addisonian crisis can contribute to development of fever. That is true. That is true, Doctor. Glucose fever. In fact, that's one of the old FMG MCQs. I think 2016 or 17. Don't get into that. I think if you do 21, 22, 23, 3 साल के 6 पेपर होते हैं. तो अगर आप 6 पेपर अच्छे से निपटा लेते हो, तो I think that would be good to go and good interpretations there. Okay, so we are sorted for this particular question. Okay, Raghuri, you got it right. And then, yep, sarcoidosis can also contribute to development of hypercalcemia in a patient. Pseudo do bari na? SS, I think, abhi na us pe focus nahi karte yaar. Pseudo wale manifestation ko. Kyun genus, gene mujhe batana padega. But chalo, I'll try to explain. This is a tissue-specific manifestation. That the action on the kidney of this patient of PTH is there, but action on the bone is not there. So PTH bone pack nahi kara, to skeletal defects to aa jate hain. That Albright hereditary osteodystrophy wale manifestations. But still the action of the hormone on the kidney is there. Normally kya hota hai ki bhai hormone will not be able to act on, if it's not acting on single tissue, to multiple tissues pe asar nahi karta. Pseudo hypoparathyroidism ikloti aisi bimari hai genomic imprinting ki wajah se jisme single tissue pe asar nahi ho raha hota. Okay, ji. So I think we are sorted for this one, the question that we have discussed, and let's focus on the next one at hand. NEET PG ke MCQ, sir, FMG ke liye to NEET PG ke nahi karne, but agar aap NEET PG mein ho to FMG wale zarur karne kyunki wo repeat ho jate hain. But if you are in an FMG exam, to I think pichle 3 saal ke 6 paper aap nipta lo, and if you are sitting for NEET PG, to aapka kaam hai, 3 to aapke NEET PG ke ho gaye, INISET ke ho gaye, 2-2 paper to 6. And then FMG वाले, तो I think almost 10 to 12 papers if you are doing, तो आपको idea लग जाता है भाई वो पूछ क्या रहा होता है. Dr. Jaina, you have to use FMG solutions thoroughly 2 times. If you read a book 2 times, you are bound to remember lot of data. And that उसके साथ जो छोटा सा जो you know that farra kind of thing is available, right? So use that optimally. At the end of the day, जो दिमाग में कुछ नहीं घुस रहा तो उसके notes को पढ़ते रहना. चलो जी, फोर्स्ट अल्कलाइन डायूरेसिस, दिस इज गोना बी द लास्ट वन फॉर टुडे. दैट फोर्स्ट डायूरेसिस विद नॉर्मल सलाइन विद द लूप डायूरेटिक इज यूज्ड फॉर मैनेजमेंट ऑफ व्हिच ऑफ द फॉलोइंग. दैट वुड बी हाइपरकैल्सीमिया. आई मीन व्हाट वी डू इन हाइपरकैल्सीमिया इज दैट टू द बॉटल ऑफ आईवी फ्लूइड वी विल बी एडिंग फिरोजेमाइड, एंड फिरोजेमाइड कॉजेस और इट प्रमोट्स यूरिनरी लॉस ऑफ कैल्शियम. And because it is elevated in the blood, you see calcium can cause a systolic arrest of the heart. So if I am going to cause a urinary loss of calcium, then my serum calcium in the patient will become relatively reduced here. So I think we are sorted for the today's session. And it was okay. We have one more to go. I kept this, though the answer for this has been told to you already. I'm getting hyperkalemia as an answer for this one. No, doctor, we give normal saline with loop diuretic for hypercalcemia. For hyperkalemia, we are giving insulin drip, no? Or we give plain furosemide. I mean, hyperkalemia also we use furosemide, but we don't give IV fluids in them, no? Furosemide will be causing caliuria, but it would not be a forced diuresis in that case. Absolutely. So we are sorted for this one. And for localization for pheochromocytoma, as I've told you, this would be... furosemide is used in hyperkalemia. Yes, Ashish, you are right. I mentioned that just a few seconds back.
And then for pheochromocytoma, we are going to be using a gallium 68 dotatate PET-CT scan. So for two questions, the answer would be dotatate PET-CT insulinoma and a pheochromocytoma. This table, anyway, I've explained in the earlier part today. So, Jay, we are not doing it online actually. We'll be doing it in an offline session. So let's focus at the job at hand, which are to do MCQs of the topic. What I've done today, guys, is I've tried to keep myself restricted to certain niche topics, especially adrenal gland. Then diabetes are like the ones which are usually to be focused on. I have not put up questions on thyroid because I'll be putting up thyroid, hyperthyroidism, wo cardiovascular mein chala jata hai, that, hyperthyroidism can cause atrial fibrillation. So we will be talking about thyroid with respect to cardiac aspects also. Then hypothyroidism, they can be pericardial effusion. So that is where I'll be answering there. And Pushpender, aapne MIBG answer karna hai after dotatate scan. तो अभी आई थिंक ये तो सर मेन टॉपिक्स हैं. आप एनालाइज करो ना विद्या, आपके इसमें से कितने सही हुए. एंड जो इसमें से अगर आपके इफ यू गेटिंग एनीवेयर इन द रेंज ऑफ 50 और लेस देन 50%, देन द एंडोक्राइन टॉपिक नीड्स टू बी लुक्ड अप. सो यू नीड टू फोकस ऑन दैट. आरुषि, दीज सेशंस आर फॉर एनी रूटीन एग्जाम. आई मीन मोस्ट ऑफ द एग्जाम्स वुड बी हैविंग कॉम्बिनेशन ऑफ क्वेश्चंस दैट आई हैव पुट अप. आई मीन दे गोना बी वेयर पीपल आर गोना मेक सिली मिस्टेक्स लाइक द वन दैट यू करंटली सी ऑन द स्लाइड. एंड देन देर गोना बी वंस विच आर टू लाइनर्स थ्री लाइनर्स विच पीपल आर गोना बी एबल टू आंसर वेरी सब्सिक्वेंटली. सो वी विल डू कार्डियोलॉजी, विल बी डूइंग न्यूरोलॉजी सब्सिक्वेंटली. द डेट्स ऑफ दैट विल बी ऑन माई यूट्यूब चैनल डॉक्टर. सो ओके ओके गौरी, यू आर ऑन योर नाइट ड्यूटी. ओके ग्रेट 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 फ्रॉम यू, ग्रेट हियरिंग फ्रॉम यू. या वी विल बी डूइंग न्यूरोलॉजी डॉक्टर. दैट वुड बी रिलेटिवली लॉन्गर सेशंस बिकॉज न्यूरोलॉजी विल बी हैविंग मच मोर एक्सटेंसिव आई वुड से टॉपिक रेंज दैट आई नीड टू फोकस अपॉन. दीपेंदर सेज किडनी सीकेडी एमसीक्यू. ओके डॉक्टर दीपेंदर, विल डू दैट. आप इलेक्ट्रोलाइट्स वाले वीडियो जरा करो, जरा देखो उसमें किडनी वाले कितने इलेक्ट्रोलाइट्स वाले सही हुए आपके. So we are sorted for today. Thank you so much. God bless you. And yep, I'll try to come up to your expectation, guys. I'll try to focus on those aspects which are routinely asked in the exam. So take care. God bless you. Yeah, Dr. Thyroid, I'll take up with cardiology. Right. सौरभ सेज कि कौन सा मेजर सिस्टम आता है. सर सारे ही आते हैं, मतलब मैं एक को ना प्रिडिक्ट नहीं कर सकता हूँ. ऑल सिस्टम्स आर आग सौरभ. सो लेट्स जस्ट डू द एंटायर मेडिसिन पार्ट इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन सम छोटा छोटा चीजें. हाँ मैं करूँगा करूँगा जे. आई विल बी डूइंग दैट ऑन कंजेनिटल हार्ट डिजीज शॉक एंड विल डू दैट. राइट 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 राइट. बेहरा, डॉक्टर बेहरा, इन एओर्टिक स्टेनोसिस इट डिपेंड्स ऑन द नंबर ऑफ ईयर्स ये सफर्ड बट हार्ट फेलियर वुड बी वन ऑफ देम फॉलोड बाय एंजाइना और मायोकार्डियल इश्कीमिया. सो ओके गाइज, थैंक यू सो मच. गॉड ब्लेस यू.